रेनी सीजन हेयर केयर टिप्स विद नेचुरल केयर। वेट हेयर्स को देर तक बांध के मत रखिए। सेकेंड, रेन वाटर लगने के बाद तुरंत ही नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए हेयर्स को। थर्ड, वीक में एटलीस्ट 2 से 3 बार स्कैल्प को जेंटली क्लेंस कीजिए। फोर्थ, हेयर ऑयल से हल्का स्कैल्प मसाज करके ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव कीजिए। फिफ्थ, हेल्दी डाइट और प्रॉपर हाइड्रेशन भी हेयर हेल्थ के लिए ज़रूरी है। स्वस्थ रहिए, अपना ध्यान रखिए।